वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। अज जिथे मेरी पीरी दे मालक साहिब श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी का प्रकाश पुरब है, उत्थे असी जून के पहले हफ्ते 1984 नूं होए घल्लूघारे दे संबंध दे विच उस घल्लूघारे की याद नूं मनाउण दे लई इकट्ठे होए हां। श्री अकाल तख्त साहिब विखे श्री अखंड पाठ साहिब जी ने भोग पाए ने, उपरंत दीवान होए ने, अरदास होई है। मैं सब तो पहला श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी के प्रकाश पुरब दीआं सारीआं देशों विदेशों दे विच वसदीआं समूह नानक नाम लेवा सिख संगतां गुरु खालसा पंथ नूं वधाइयां देना। उत्थे 6 जून 1984 नूं जो दुखांत वापरिया, सचखंड श्री हरिमंदर साहिब जी, श्री दरबार साहिब, श्री अकाल तख्त साहिब जी दे सहित 35-36 गुरुद्वारे साहिबान दे उत्ते उस वक्त दी भारतीय हकूमत ने हमला किया। और इस हमले दे विच साडी कौम दे बहुत ही महान जरनैल सूरबीर योधे संत जरनैल सिंह जी भिंडरांवाले, अमर शहीद भाई साहब भाई अमरीक सिंह जी, शहीद बाबा अठारा सिंह जी, शहीद जनरल सुबेग सिंह जी, उन्हां दी असीं शहीदी नूं याद करन वास्ते इकट्ठे होए हां। इन्हां दे नाल ही बेअंत सिंघां सिंघणियां बजुर्ग बच्चियां ने इस दिन दे उत्ते शहादतां जिहड़ियां उह दित्तियां। सिख मानसिकता दे उत्ते इह हमला सी जिहड़ा 1984 दे विच होया, और इहदी पीड़ जिहड़ी है इह रहिंदी दुनिया तक सिख कदे भुला नहीं सकणगे। हमेशा ही इस घल्लूघारे नूं याद रख्या जाएगा और याद रख्या जांदा है। अज वड्डी तादाद विच भावें लॉकडाउन कारण सरकार वल्लों बहुत सारियां पाबंदियां जिहड़ियां ने उह आयद कीतियां गईआं ने, पर फिर भी सिख संगतां दे मनां दे अंदर श्री हरिमंदर साहिब जी दे खुले दर्शन दीदारियां दी तमन्ना है, लालसा है, तांग है, और उस तांग नूं पूरा करन वास्ते सिख अरदास भी करदा है अपने धार्मिक अस्थानां दे खुले दर्शन दीदारियां दी, ते उस तांग नूं पूरा करन वास्ते और शहीदां सिंघां नूं नतमस्तक होण वास्ते श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी दा प्रकाश पुरब मनाउण वास्ते अज बेअंत संगत जिहड़ी है उह दरबार साहिब विखे नहीं आ सकी, पर जिन्नी भी आई है सारिआं दा ही तहि दिलों असीं धन्नवाद करदे हां। अज शहीदां नूं याद करन वास्ते असीं पहुंचे हां, और इह सिख मानसिकता दे उत्ते हमला ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਆ ਕਿ ਇਹ ਰੋਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਈਏ, ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ, ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠੀਏ, ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਰੋਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਨਾ ਲੱਗਣ। ਇਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੈ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚਲਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੀ? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਘਾਟਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ, ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ, ਹੰਡੀ ਹੰਡਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦਾ ਪੈਨਲ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਤਿਆਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਜੇ ਵੀ ਹੱਡੀ ਹੰਡਾਉਣ ਵਾਲੇ ਇਸ ਸਾਕੇ ਨੂੰ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਅਤੇ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲੰਘਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾ ਇੱਕ ਪੈਨਲ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਘੱਲੂਘਾਰੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਕਰਵਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਸਾਰੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਫਰੋਲਿਆ ਜਾਏ, ਸਾਰੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹੱਡੀ ਹੰਡਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਕਲਮਬੱਧ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਇੰਟਰਵਿਊਆਂ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪੜਤੋਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤਿਆਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਸਾਰੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਪਵਾ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਇਹ ਜਾਇਜ਼? ਦੇਖੋ, ਕੌਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋਸ਼ ਹੈਗਾ, ਉਸ ਜੋਸ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਮਾਗਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਕੋਈ ਨਾਰੇ ਲਾਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵਿਘਨ ਪਾਉਣਾ, ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਗਰ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਜੋਸ਼ 'ਚ ਆ ਕੇ ਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਕਹੂੰਗਾ। 36 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਵੀ ਭਾਰਤੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੇਸ਼ਕਾਰੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਵਿਰੋਧੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਪੇਸ਼ਕਾਰੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਸਿੱਖ ਵਿਰੋਧੀ ਹੈ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਦੇਖੋ, ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਸਿੱਖ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤਾਂਘ ਰੱਖਦਾ,
तो इसलिए सचखंड श्री हरिमंदर साहब जी के खुले दर्शन होन, संगतां नूं रोक ना होवे, इहो ही बस असी जे सानू मिल जाए तो अन्ना की भाली चार रखा। प्रधान जी बैठे है, ज्यादा जानकारी इन्हां नूं है। देखो बेगमपुरा दी नियों जिहड़ी है उह तां गुरु नानक साहब ने रखती है। गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह ने श्री अकाल तख्त साहब की सिरजना की है। ये बहुत वड्डा साडा एक महान स्वतंत्र संकल्प है। मैं कह दिता है कि जे भारत सरकार दिंदी है सानू तो असी लवांगे, जे सानू देगी तो असी लवांगे। दुनिया भर के सिख है जिहड़ा नहीं इच्छा रखता। संतां दी जिंदा सोच नूं जिंदा रखना जिहड़ा है बड़ा जरूरी है। उहदे लई मैं कह रहा कि इतिहास जिहड़ा है उहनूं कलमबद्ध करना बड़ा जरूरी है कि उस वक्त की होया की नहीं होया की उहनां दी सोच सी, इह जरूरी। डॉक्टर साहब एक शहीदी गैलरी जिहड़ी असीं बनाउण जा रहे सी, उह काफी ज्यादा कम पेंडिंग पिया, लंबे समें तों बैठे ने प्रधान जी, इन्हों जानकारी ज्यादा। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। पातशाह मीरी पीरी दे मालक श्री गुरु हरगोबिंद साहब महाराज का प्रकाश पुरब दियाँ समूह संगतां नूं बहुत बहुत बधाइयां। और दूसरा, हर साल की तरह श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों ये 84 जून का घल्लूघारा दिवस जिहड़ा है ये मनाया जाता है, क्योंकि जो 84 जून दे विच हिंदुस्तान की कांग्रेस सरकार वालों इंदिरा गांधी वालों जो श्री अकाल तख्त साहब के उत्ते अटैक किया गया, श्री अकाल तख्त साहब नूं ढह ढेरी किया गया और सचखंड श्री हरिमंदर साहब के उत्ते गोलियां मारियां गईयां। सो उन्हां महान शहीद की याद दे विच, क्योंकि उस इत्थे गुरु अर्जन देव साहब महाराज के शहीदी पुरब नूं मुख रखदे हुए बहुत सारिया संगतां इत्थे आईयां सन, उन्हां दे बच्चे बुढ़े बीबियां उन्हां सारिया नूं, और उस समय की सरकार ने दी जिहड़ी फौज ने शहीद कर दिता गया। सो इस तों इलावा कौम के महान जरनैल संत बाबा जरनैल सिंह जी भिंडरांवाले ते उन्होंने सारे साथियों भाई अमरीक सिंह जी, संत बाबा ठारा सिंह जी और जनरल जवेद सिंह जी ने शहीदियां प्राप्त कीतियां। उन्हां सारिया महान शहीदों नूं याद करन दे वास्ते हर साल श्री अकाल तख्त साहब के उत्ते समागम किए जाते हैं और श्री अखंड पाठ साहब के भोग पाए जाते हैं। सो इस साल भी संगतां ने सारा वो समागम जिहड़ा है मनाया है, भावें लॉकडाउन होने करके खुले तौर पर सारिया संगतां नहीं पहुँच सकियां और बहुत सारिया संगतां आईया ने, बहुत सारिया संगतां ने अपने घरां दे विच ही रह के इन्हां महान शहीदां नूं और संधांजलि भेंट की है, गुरु अगे अरदास की है, सिख पंथ की चढ़ती कला की अरदास की है। मैं समुचियां सिख संगतां दा, समुचियां जथेबंदियां दा, सारिआं दा बहुत बहुत धन्यवाद करदा कि सारिआं ने बहुत वड्डा जिहड़ा इह घल्लूघारा दिवस दे विच सहयोग दित्ता है। मैं सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवादी हां। प्रधान जी, तुसीं सिखां दी नुमाइंदा जथेबंदी श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी दी नुमाइंदगी करदे हो, श्रोमणी कमेटी वल्लों सिखां दी हरेक मंग नूं भारत सरकार अगे रख्या जांदा, कि खालिस्तान दी मंग भारत सरकार अगे रखी जाएगी लिखी रूप च? देखो, गल है श्रोमणी कमेटी का अपना कोई एजेंडा होंदा, अपना प्रोग्राम होंदा, जो श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रोग्राम होंदे ने जां उन्हां दे मसले होंदे ने वो हमेशा असी जिहड़ी है भारत सरकार होवे पंजाब सरकार होवे उहदे अग्गे रखदे हां। खालिस्तान की मंग आपां रखांगे, उहदे बारे सारा तुहानूं स्पष्ट करता सिंह साहब ने, तो वो बार बार गल्लां नहीं आपां कर सकते। श्रोमणी कमेटी ने, श्रोमणी कमेटी दी जिहड़ी खालिस्तान वल्लों जिहड़ी मंग कीती जा रही सिखां वल्लों ओह जायज़, क्योंकि देश विदेश दीआं सिखां चाहुंदियां। देखो, जितों खालिस्तान की मंग है वो सारी गल की है, सिंह साहब ने भी कहा है जे कोई सानू दिंदा असीं लै लांगे,
इनकार कदों करते हैं असं वधिया संभालांगे इनकार कोई कर सकता कोई सिख भी इनकार नहीं कर सकता हाँ प्रधान साहब एक गल चल रही है कि सेंटर ते श्रोमणी कमेटी विचार एक गलबात का एक मतलब एक राह तैयार किया जा रहा है कि जेडे डैमेज का केस पाया हुआ दिल्ली हाई कोर्ट से देखो सारे असी विचार वटांदरा करांगे उह साडा केस जिहड़ा हैगा उत्थे सुप्रीम कोर्ट दे विच चल रहा है 1000 करोड़ दा उस वेले टौड़ा साहब ने जो प्रधान सी उन्हां ने इह केस कीता सी और साडे जिहड़े लीगल ने साडे जिहड़े और जिहड़े भी वकील ने उन्हां नाल सारी राय करांगे राय करके जिवें भी सारिआं दी राय बणूगी उवें कीता जाएगा। प्रधान जी 8 तरीक नूं खोले जांदे धार्मिक स्थान गुरू घर ते सो मैं सब तो पहले तो बड़ी स्वागत भी करदा भारतीय सरकार वालों कि उन्होंने जिहड़े धार्मिक स्थान ने गुरु घरां नूं खोलण दी जिहड़ी है वह ऐलान कीता गा और पंजाब सरकार नूं भी असीं बेनती करांगे कि ये खुले तौर पर जिहड़े ने गुरु घरां नूं और सिख संगतां दे भावना नूं मद्देनज़र रखदे आ और संगत नूं दर्शन करन वास्ते गुरु घरां नूं खोलिया जाए जो सरकार दीआं हदायतां ने जां जो सिहत विभाग दीआं हदायतां ने और उन्होंने जी उन्होंने पूरी पालना की जाएगी डिस्टेंस जोड़ा सोशल डिस्टेंस भी रखा जाएगा सैनिटाइजर की वरतों की जाएगी वो सारिया हदायतों की पालना जी है की जाएगी। जेकर तुहानू साडा यह उपराला चंगा लगा है तो इसनों लाइक करो शेयर करो और साडे यूट्यूब चैनल में सबसक्राइब करो।